अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम बैक टू द चैनल। आज की इस वीडियो में हम कुरान मजीद की हक्कानियत पर मबनी ऐसी तहकीक का जिक्र करेंगे जिसके बारे में कुरान मजीद ने 1400 साल कबल पेशगोई कर दी थी। तो चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। इंसानी कान यूनिवर्स की तमाम आवाज़ों को नहीं सुन सकता। ये सिर्फ इंसानी तकरीर या बोलने की फ्रीक्वेंसी की हद को सुनता है जो 250 हर्ट्ज़ और 3000 हर्ट्ज़ पर मुहित हों। ये इस फ्रीक्वेंसी से नीचे की आवाज़ें नहीं सुन सकता जिसे इंफ्रासाउंड्स कहा जाता है, और अल्ट्रासोनिक की आवाज़ें जो इससे ऊपर और बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी पर होती हैं वो सिर्फ इन आलात के साथ रिकॉर्ड की जा सकती हैं जो हाई फ्रीक्वेंसी को सुन सकते हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की के साथ साथ माहौल से सोलर सिस्टम के सैयारों तक यूनिवर्स की आवाज़ें रिकॉर्ड की गई जो कि काफ़ी हाई फ्रीक्वेंसी पर आती थी। इनमें से सबसे दिलचस्प साउंड्स एक सितारे की हैं जिसे साइंसदानों ने पल्सर का नाम दिया। पल्सर घूमने वाले न्यूट्रॉन स्टार्स हैं। आज के दौर में दरियाफ्त होने वाले ज़्यादातर सितारे इसी टाइप के हैं जिन्हें रेडियो पल्सर कहा जाता है क्योंकि वो रेडियो वेव्स को खारिज करते हैं। हम आसानी से एक रेडियो टेलीस्कोप को लाउड स्पीकर से जोड़कर पल्सर की आवाज़ों को सुन सकते हैं। पल्सर की आवाज़ें ऐसे सुनाई देती हैं जैसे कोई मुसलसल दस्तक दे रहा हो। नाजरीन, इस रिसर्च का सबसे दिलचस्प पहलू ये है कि अरबी ज़ुबान में लफ्ज़ तारिक का मतलब है दरवाजे पर दस्तक देना। तारिक का एक और मतलब ये भी है कि ज़ोर ज़ोर से खटखटाना। सितारे की आवाज़ आज की दरियाफ्त है जो कि 1400 साल कबल कुरान मजीद फुरकान हमीद में बयान हो चुकी है। 1400 साल पहले ना ही साइंस ने इतनी तरक्की की थी और ना ही ऐसे आलात थे कि जो कि रेडियो वेव्स और इंफ्रासाउंड्स को सुन सकते। इस बात से इस्लाम की हकानियत और इस्लाम के सच होने की दलील है कि इस्लाम एक मुकम्मल और कामिल दीन है जो कि इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं का अहाता करता है। ज़िंदगी के किसी भी हिस्से और शोबे से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान इससे रहनुमाई ले सकता है। उम्मीद है आपको ये मालूमाती वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।